2022 मॉडल है। इसके ये इंजन की साउंड है और ये पीछे से इसकी आवाज़ है। साउंड टेस्ट अगर आपने देखना हो तो ये 2022 का एससी मॉडल है। और से अगर देखें तो ये बंद हो गई थी। अब दोबारा देखते हैं स्टार्ट होती है कि नहीं। सॉफ्ट पे बगैर चौक अब सही स्टार्ट हो गई। मतलब 2 दिन बाद अगर कर रहे हैं और इस तरह स्टार्ट हो गई तो ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में।